बाद वो इतनी जोर से लोग चीखते कि पास वाला डर जाए। चीख के वक्त आवाज आहिस्ता निकालिए। जब किसी को चीख आए और वो अल्हम्दुलिल्लाह कहे तो फिरिश्ते कहते हैं रब्बिल आलमीन, और अगर वो रब्बिल आलमीन कहता है तो फिरिश्ते कहते हैं यरहमुकल्लाह। एक तादाद है चीख पर अल्हम्दुलिल्लाह नहीं कहती, आखी करके चुप हो जाते। आप सीरियस लें, जब भी छींक आए तो अल्हम्दुलिल्लाह कह लिया करें।